अलास्का एक बार फिर धरती की हलचल से दहल उठा है। बीती रात 7.3 तीव्रता का शक्तिशाली भूकंप अलास्का के तट से टकराया। पहले सुनामी की चेतावनी जारी की गई थी, लेकिन कुछ ही घंटों बाद इसे हटा लिया गया। राहत की बात है कि अब तक किसी बड़े नुकसान या जान माल की हानि की पुष्टि नहीं हुई है। लेकिन सबसे चौंकाने वाली बात यह है, पिछले एक हफ्ते में अलास्का में करीब 400 भूकंप दर्ज किए गए हैं। विशेषज्ञ इसे टेक्टोनिक प्लेट्स की एक्टिविटी का नतीजा मान रहे हैं। क्या ये किसी बड़े खतरे का संकेत है? अभी कुछ कह पाना मुश्किल है, लेकिन वैज्ञानिक निगरानी लगातार कर रहे हैं। हमारी दुआ है कि अलास्का सुरक्षित रहे। प्रकृति के ये संकेत हमें चेतावनी देते हैं, सतर्क रहें, सजग रहें।